इस तरह से मैंने ऑर्डर किया था एक बहुत ही क्यूट सा ड्रेस अपनी डॉटर के लिए, तो वो मुझे रिसीव हो चुका। तो इसे फटाफट से अनबॉक्स करते हैं। तो यहाँ पे अनबॉक्सिंग करने के बाद देख सकते हैं कुछ इस तरह का जो है ड्रेस दिखाई देता है। ये लाइम ग्रीन कलर का फ्रॉक है जो बहुत ही ज़्यादा प्रिटी लग रहा है। इसका जो फैब्रिक है वो कॉटन है। इसके एक शोल्डर पे देख सकते हैं कि इस तरह से स्ट्राइप और दूसरे शोल्डर पे इस तरह से एक फ्लावर बना हुआ है। ये जो है वो स्लीवलेस है और ये नी लेंथ तक इसका जो फ्रॉक है वो आता है। ये बहुत ही ज़्यादा क्यूट लगता है। यहाँ पे मेरी डॉटर ने यहाँ पे पहना है। आप देख सकते हैं कितनी प्यारी ड्रेस रही। आप भी परचेस कर सकते हैं।